हेलो दोस्तों, आज हम ये 4440 आईसी बोर्ड वाला एम्पलीफायर है उसको किस तरह से रिपेयर करते हैं उसके बारे में देखेंगे। और यहाँ पे देखिए ये 4440 बोर्ड है। दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसे वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। इसमें फॉल्ट यह है कि एक आईसी चल रहा है और दूसरा नहीं चल रहा है, इस तरह का। और यहाँ पे आप देखिए ये वाला आईसी खराब है और ये वाला सही है, जो यहाँ पे वाइट और ग्रीन वायर है और ये चालू है। तो अभी मैं एम्पलीफायर को चालू करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये एम्पलीफायर को मैंने चालू कर दिया है और वॉल्यूम को पूरा बढ़ा लेता हूँ। और अभी देखिए यहाँ पे दोनों वायर को कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे देखिए इस तरह से आईसी को चेक करना है, उंगली को गीला करके इस तरह से टच करना है। जहाँ पे जो ये 4440 आईसी का 2 नंबर पिन ऑडियो इनपुट का होता है, तो वहाँ पे आपको इस तरह से चेक करना है। और ऐसे टच करते ही आपको कुछ आवाज़ सुनाई देगी स्पीकर से, उसका मतलब वो आईसी सही है। तो अभी आप देखिए किस तरह से आवाज़ आ रही है। तो ये वाला आईसी सही है, इसलिए इसमें से इस तरह की आवाज़ आ रही है। और इसमें देखिए इसमें से कोई आवाज़ नहीं आ रही है, उसका मतलब जो ये आईसी है वो ख़राब है। अगर आगे से फॉल्ट है तो हमको यहाँ से जो ये वायर है इसको ट्रेस करना है, जो ऑडियो इनपुट का है, जो वॉल्यूम कंट्रोल में लगा होता है। और वहाँ से फिर 2 वायर जो बेस ट्रेवल बोर्ड से आता है वहाँ तक ट्रेस करना है। और उसके आगे यहाँ पे देखिए ये जो ये तीनों वायर लगे हैं, जो कि यहाँ पे देखिए इस वायर के जरिए ये यहाँ पे जो ब्लूटूथ वाला जो किट होता है इस तरह का, तो उसमें से ऑडियो आउटपुट बन के निकलता है, वहाँ तक ट्रेस करता है। अभी हम इस वाले आईसी को खोल लेते हैं। जब तक मैं इस आईसी को खोल लेता हूँ तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मैंने आईसी को निकाल लिया है और यहाँ पे देखिए इस तरह से अच्छे से क्लीन कर लेना है। यहाँ पे देखिए, और इस वाले आईसी को ये देखिए 4440 इसको यहाँ पे लगा देना है। तो मैंने लगा दिया और उसके ऊपर हीट सिंक पेस्ट लगा देना है। और बाद में हीट सिंक लगा के उस पे स्क्रू को अच्छे से कस देना है ताकि वो हिले नहीं। और यहाँ पे देखिए अच्छे से सोल्ड कर लेना है। और सोल्ड कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए अच्छे से सोल्ड कर लेने के बाद अब हम इसको टेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एम्पलीफायर को ऑन कर दिया है और अब हम यहाँ पे वही तरीका अपनाएंगे, जो उंगली से टच करके 2 नंबर पिन पे देखेंगे कि कुछ आवाज़ सुनाई देती है। तो यहाँ पे देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों तब तक आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो देखिए यहाँ पे अभी मैं टच करके आपको दिखाता हूँ किस तरह से आवाज़ आती है, आप देखिए। देखिए दोस्तों ये भी आईसी चालू हो चुका है और इस तरह से आप किसी भी आईसी को चेक कर सकते हो।